मैं हूँ तरला शाह। मैं सुजोग थेरेपिस्ट हूँ। मैं आज आपको सुजोग थेरेपी के बारे में बताना चाहती हूँ। सु मतलब हाथ और जोग मतलब पैर। हाथ और पैरों में जो ट्रीटमेंट दी जाती है उसको सुजोग थेरेपी बोलते हैं। हमारे पूरे शरीर की जो रचना है वो हमारे हाथों में आ जाती है। इतने हाथ में भी हमारा पूरा शरीर है, इतनी उंगली में भी पूरा शरीर है। आपको आज मैं खांसी और चेस्ट कंजेशन के पॉइंट्स बताने जा रही हूँ जो उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और आपको अच्छा रिज़ल्ट मिल सकता है। जनरली मैं ये मैग्नेट यूज़ करके लोगों को ट्रीटमेंट देती हूँ, लेकिन ये वीडियो में आपको ये बताना चाहती हूँ कि घर में जो आपके मूंग रहते हैं उसको आप यूज़ करके आपकी ट्रीटमेंट खुद कर सकते हो। किसी को खांसी है, गले में दर्द है, चेस्ट कंजेशन है, वो अपनी ट्रीटमेंट खुद कर सकता है। मैं आपको पॉइंट बताना चाहती हूँ, आप ध्यान से देखिए और वो आप घर में करिए, आपको अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा इससे। तो पहले आपको मूंग की ऐसी पट्टी बनानी है जहाँ पे वाइट पोर्शन ऊपर की तरफ आएगा और वो बॉडी पे चिपकेगा। तो ऐसी आपको 6 पट्टियाँ तैयार कर लेनी है। उसको तैयार करने में आपको पहले दिक्कत आ सकती है, एक बार प्रैक्टिस हो जाएगी तो अच्छा फास्ट होने लगेगा। और वो फिर आपको फटाफट लगानी है। जैसे ये अंगूठे का जॉइंट है वहाँ लगानी है एक पट्टी, और मूंग को आपको बीच में लगाना है ताकि आजू बाजू का एरिया आप पट्टी आप अच्छे से चिपका सको। ये सेकंड पट्टी लगानी है दूसरे जॉइंट में। थर्ड पट्टी लगानी है आपको फर्स्ट फिंगर की सेकंड जॉइंट में। चौथी पट्टी लगानी है आपको स्मॉल फिंगर की सेकंड जॉइंट में। पांचवी पट्टी आपको लगानी है थर्ड फिंगर में फर्स्ट जॉइंट में। और लास्ट पट्टी लगानी है आपको इस उंगली की फर्स्ट जॉइंट में। ये आप लगा के बाद में एक एक्स्ट्रा पट्टी उस पर लगा सकते हो, और ये रोज़ रात को आप रात को लगा के सुबह निकाल देंगे तो भी चलेगा ऐसे। तो आपको बहुत अच्छा फ़र्क महसूस होगा। उस पर आप एक और पट्टी लगा सकते हो, जैसे ताकि वो टाइट हो जाए और आपकी पट्टी रात भर टिकी रहे। मैंने कई साल पहले हमारे एक नेबर थे, उनको 3 महीने तक खांसी रुक नहीं रही थी उनकी, कोई भी दवाई लेने से उनको कोई फ़र्क नहीं आ रहा था। तो उन्होंने मुझे मेरी हेल्प लेते हुए बोला था कि मुझे आप ट्रीट करो, मुझे बहुत मैं परेशान हो गई हूँ। मैंने कभी वो ट्राई नहीं किया था, मैं कॉन्फिडेंस नहीं था मुझे कि मैं उसको ठीक कर पाऊँगी कि नहीं, लेकिन मैंने उनको ट्रीटमेंट दिया। उन्होंने बोला मेरे पे आप ट्राई करो। मैंने ट्राई किया, आप बिलीव नहीं करोगे, उनको 3 महीने की खांसी एक ही दिन में ठीक हो गई। उसके बाद मैंने काफ़ी खांसी के पेशेंट किए, उनको बहुत अच्छा रिज़ल्ट आया। इसलिए आज मैं ये वीडियो बना के आपको बोल रही हूँ। और आपको जो भी अच्छा रिज़ल्ट मिले तो ये यूट्यूब पे मैं डालूँगी, और मेरा फेसबुक पे एक पेज है तरला शाह सुजोग थेरेपी। आप वहाँ पे मेरे को कमेंट्स और आपके सुझाव दे सकते हो। आपको कितना फ़र्क आया वो मुझे आप बताइए ये पॉइंट करके। जिनको भी गले में दुख रहा है, खांसी आ रही है, चेस्ट कंजेशन है, सांस लेने में परेशानी हो रही है, ये पॉइंट लगा के उससे आराम पा सकता है। थैंक यू वेरी मच।